और फाइनली हम लोग आ चुके हैं वाटरफॉल के पास, निदान वाटरफॉल। यहाँ पे वाटरफॉल, और ये देखिए वहाँ से ऊपर से पहाड़ से पानी आते हुए। और मेरा दोस्त तो सबसे पहले जूता खोल के रेडी हो चुका है, उसको अब ये कंट्रोल नहीं कर पा रहा है पहाड़ को देखते हुए। और ऊपर से वहाँ से पानी आ रही है ऐसे होते हुए गिरते हुए यहाँ तक। और यहाँ रविंदर सोच रहा है जूता खोले कि नहीं खोले, बैग टांगे हुए है। और पीछे पहाड़ है उतना ऊंचा तक, बहुत ही अच्छा जगह लग रहा है देखने में। और नीचे पानी में बहुत सारी मछलियाँ हैं, छोटे छोटे, ज़्यादा बड़े मछली नहीं है लेकिन बहुत ही ज़्यादा मछली है।